क्या आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई है, घुटने से आवाज़ आना शुरू हो गया है या चलने में दिक्कतें होने लगी है? सोते जागते उठते बैठते हमेशा घुटनों में दर्द बना रहता है या आपकी पैर ठीक से मुड़ नहीं रही है? तो हो सकता है आपके अंदर विटामिन डी की कमी हो गई हो। तो आज ही शुरू करें ये 10 सुपर फूड, जिससे आपके शरीर में विटामिन डी की सारी कमी क्ली हो जाएगी और यह सारे प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगे। तो क्या है ये 10 सुपर फूड, आइए जानते हैं। सबसे पहले अंडे का पीला हिस्सा, फैटी फिश यानी कि सालम या टूना फिश, दूध और डेयरी प्रोडक्ट, मशरूम, मक्खन, चीज़, फोर्टिफाइड अनाज और फोर्टिफाइड जूस, कॉड लिवर ऑयल, सोया प्रोडक्ट्स, ये सारे प्रोडक्ट है जो विटामिन डी की डिफिशियंसी बहुत ही जल्दी आपके शरीर में पूरा कर देती है। और जो भी आपकी ये घुटने की प्रॉब्लम रहती है, चलने उठने बैठने सोने सारे चीज़ों की ये प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व कर देती है। सुबह की धूप भी विटामिन डी का सबसे बड़ा सोर्स है। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और ऐसे ही हेल्दी टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाना ना भूलें।